4 साल के करीब हो गए इनको तो एक्सीडेंटल के कारण बाइक से फिसल जाना, बाइक से गिर जाना प्रॉब्लम हुआ है। तो आज इनका ट्रीटमेंट देंगे सांबला में। क्या नाम है आपको? पूनम जी है सांबला में। ये जो विनोद जी, डॉक्टर विनोद है, उन्होंने ये कैंप लगवाया हुआ है। तो फ्री कैंप का आयोजन हुआ है यहाँ पर, जिसमें आज इनको ट्रीटमेंट देंगे। अभी कैंप कर देंगे। ये आपको प्रमाणित करा रहे हैं कि चेक करा के कि कैसे दूध लगाएंगे। अभी आपने कमर का दर्द बताया था, तो आप ये नहीं हाथ लगाने में कितने पीछे डॉक्टर जाती है ना, बहुत सारे लोग इधर नहीं है, इधर भी है, देखिएगा पीछे का भी आता है। साइड भी करिए, नॉर्मली रखें, ठीक है। धीरे धीरे छोड़ इस तरह से 2 से 3 बार। नहीं है ये हो गया, हल्का सा है। आपका है? नहीं है, नहीं तो इनके नाम पे ताली बजा दें। दर्द है? नहीं है, मैं क्या करूँ? ये कोई बात इससे भी समझाएंगे।
नहीं देखा तो फिर क्या अब बैठ सकते हैं। पहले भारी था, अब हल्का हल्का लग रहा है। चलिए चल के भी थोड़ा सा देख लो, इनको भी लगेगा शायद कहीं ऐसा तो नहीं है वैसे बैठे बैठे। ठीक है।